दुनिया के सबसे बड़े उड़ने वाले पक्षियों में से एक इंडियन कोंडोर दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर्वत पर पाए जाने वाला एक विशाल गिद्ध है। यह पक्षी जब अपना पंख फैलाता है तो 3.3 मीटर यानी करीब 10 फीट 10 इंच तक होता है और इसका वजन लगभग 15 किलो तक हो सकता है। ये अपने पंखों को बिना फड़फड़ाए करीब 160 किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है। यह पक्षी लगभग 15,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ने में सक्षम है। इसकी औसत आयु लगभग 75 साल होती है, जो इसे सबसे लंबे समय तक जीवित रहने वाले पक्षियों में से एक बनाती है। ये मरे हुए जानवरों को खाकर पर्यावरण को साफ करता है। इसे नेचर की सफाई कर्मी भी कहते हैं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।